हेलो दोस्तों, मैं हूं अवधेश लाल यादव उर्फ निराला और आप देख रहे हैं सीखो दोस्तों टेक्निकल। आपको आज हम इस वीडियो के माध्यम से एंड्रॉयड फ़ोन गैलेक्सी J7 प्राइम में हम आएंगे कि कोई भी कॉल करे तो वाइब्रेट हो या ना करें। बहुत सा होता है ना कि अब हम मोबाइल को साइलेंट किए बट वाइब्रेट रहना चाहिए, या कॉल आए वाइब्रेशन पहले हो फिर रिंग बजे, तो सबका अपना अपना पसंद होता है। तो वही सब आज आपको इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे। तो चलिए देर किस बात का, फटाफट लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए आते हैं हम सबसे पहले सेटिंग पे आने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन पे आएंगे। उसके बाद वाइब्रेट वाइल रिंग ये है, आप इसे ऑफ कर दीजिएगा तो वाइब्रेशन नहीं होगा, और इसे ऑन कीजिएगा तो पहले वाइब्रेट करेगा फिर कॉल आपका जो रिंग बजेगा वो। यूज वॉल्यूम की कंट्रोल द मीडिया वॉल्यूम बाय, अगर इसे आप बंद कर देते हैं तो वॉल्यूम की आपका बंद हो जाएगा, काम नहीं करेगा। आप इसे ओपन रखिए, संभवतः असंभव किया क्योंकि रखना पड़ेगा वॉल्यूम, तो आप वॉल्यूम की से करेंगे और फिर वॉल्यूम आप देखिए अभी आपका ये है, आप इसे घटा भी बढ़ा सकते हैं। ठीक है, ये सिस्टम है, फिर यानी सिस्टम साउंड है, नोटिफिकेशन का है। जो भी नोटिफिकेशन आएगा तो ये साउंड बजेगा। ये रिंगटोन है, आप रिंगटोन सिम 1 के लिए सिलेक्ट कर सकते हैं। ये सिम 1 के साथ सिम 2 के लिए या आप गैलरी से भी, यानी कि सॉरी फाइल से भी गाना को ला करके आप रिंगटोन बना सकते हैं। ये हुआ वाइब्रेशन पैटर्न, ये हुआ। आप इसे देख लीजिएगा, आपको अनुभव नहीं है बट हम मेरे हाथ में तो है अभी। ये बेसिक ही है जो नॉर्मली सब मोबाइल में यानी कि रहता है, वही है। ये है 2 बार वाइब्रेट करेगा, ये भी 2 बार करेगा, बट सबका अंदाज अलग है। ठीक है, हम इसको बेसिक में कर दें। नोटिफिकेशन साउंड, अब साउंड स्विच कर सकते हैं। कीबोर्ड साउंड है, आप जिसमें दाबिएगा, जिसमें तो बटन दाबने वक्त काम करता है उस समय का है। और डायलिंग कीपैड टोन, अब है कि साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट। अब कोई भी कॉल कर रहा है जिससे हम बात कर रहे हैं, मेरा साउंड अच्छा जाए, उधर का साउंड अच्छा है, तो उसके लिए आप ये बेस दे सकते हैं। बेस दीजिएगा, मोटा ज़्यादा हो जाएगा। तो अभी बेस पसंद तो लोग करता है बट लॉजिकली नहीं कर पाता। तो संभवतः कोशिश करें कि बेस आप ज़्यादा नहीं दें, बेस जितना कम से कम हो उतना ही दें। ये हो गया। तो बस आज की वीडियो में बस इतना ही था, फिर मिलते हैं अलग वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे अनुरोध है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगला वीडियो में। थैंक यू।